Very good morning to one and all. Hope you all are safe and fine at your home. In social science, today we will see chapter number 8, that is our culture and heritage. What do you mean by our? Here, our means culture and heritage of our country, India. Hamare India ka culture, sanskruti and heritage jo virasat hai of our country, that we will see in this chapter. See, here we know that India is an ancient land. What do you mean by ancient? Yani India hai wo bahut hi purana zameen hai, bahut hi purana desh hai. Kahi sare different countries, many of the people have chosen the India to make their home. Kahi alag alag deshon se लोगों ने इंडिया को चूज़ किया है अपना घर बनाने के लिए. तो हर एक लोग दूसरे दूसरे देश से आए हैं, इंडिया में सेटल हो गए, देन विथ देम दे हैव ब्रॉट देयर, उनकी जो कस्टम्स है, उनके जो ट्रेडिशंस है, वो लोग अपने साथ इंडिया में लाए हैं. तो अभी जैसे जैसे टाइम पास होता गया, देन नाउ इंडिया इज़ अ मिक्सचर ऑफ various traditions and cultures. Okay, so as a result, what is happening? As a result of this intermixing of culture, sare culture ek dusre ke sath jo intermix ho gaye hai, today India has a rich and unique culture and heritage. Bahut hi rich culture hai unke, yahan ke traditions hai hamare yahan ke, aur heritage jo hame virasat mein mile aaye hai, jo purane monuments hai, ye sari cheez hai. So now India is having a rich collection of and unique collection of heritage and as well as culture. Okay, उसके बारे में we will see in this chapter. First we will see about our languages. हमारे इंडिया में कितनी languages बोली जाती हैं and which is the official language of India, that we will see in this chapter. Okay, and now as we know that in different states, different languages are spoken. That we have also, you have also studied in the third standard. जो different states आपने third standard में पढ़े थे, along with that you have also learned their festivals, about their clothes, their languages, their sweets, their dishes, their food. These all things you have learned in that chapter. Okay. You have already seen that our country has a number of languages. हमारे country के पास कहीं सारी languages है. Almost every state has its own languages. हर एक state को अपने अपने खुद की languages होते हैं. For example, we are living in Gujarat. So here mostly which language is spoken? That is Gujarati. The same way every state has their own language. As of May 2008, there are 22 official recognized or scheduled languages in India. 2008 ke respect mein if we talk, to India mein 22 official recognized languages hai, jiski aise languages hai ye ki jiski sari script hoti hai, wo language likhi bhi jati hai, theek hai. So there are 22 official languages spoken in our country, India. Okay, India's rich culture and heritage, uska aap kuch pictures dekh sakte hai. Okay, to kaun kaun se languages boli jate hai hamare India mein, to 22 languages ke naam diye hai. First one is Assamese, Bangala, Bodo, Dogri, Gujarati, Hindi, Kannada, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया और ओरिया, पंजाबी, संस्कृत, संथली, सिंधी, तमिल, तेलुगु एंड उर्दू. दीज आर द 22 डिफरेंट लैंग्वेजेस विच आर स्पोकन इन अवर कंट्री इंडिया. अमोंग ऑल दिस सेंटेंसेस, हिंदी. Hindi is understood and spoken by the largest number of people in our country. हमारे देश में ज़्यादा से ज़्यादा लोग
हिंदी लैंग्वेज आसानी से बोल पाते हैं और समझ भी पाते हैं। सो इसकी वजह से हिंदी हमारे देश की ऑफिशियल लैंग्वेज हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने चूज़ किया है। एंड सेकेंड ऑफिशियल लैंग्वेज चूजन बाय आवर गवर्नमेंट दैट इज इंग्लिश। हिंदी एंड इंग्लिश दिस टू आर द कॉमन लैंग्वेजेस विच आर स्पोकन इन एवरी स्टेट ऑफ आवर कंट्री एंड एवरी वन कैन अंडरस्टैंड हिंदी एंड एवरी वन कैन ऑल्सो स्पीक इन हिंदी। सो इफ वी गो मूव टू द अनदर स्टेट तो इफ वी विल स्पीक इन हिंदी तो उन लोगों को अगर आपकी मदर टंग नहीं आती है देन दे कैन इजीली अंडरस्टैंड हिंदी एंड दैट्स व्हाई हिंदी इज चूजन एज द ऑफिशियल लैंग्वेज बाय द गवर्नमेंट ऑफ आवर कंट्री। वन लैंग्वेज मे बी स्पोकन इन डिफरेंट वेज इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री। हमारी कंट्री में कोई एक लैंग्वेज भी अलग अलग तरीके से बोली जाती है तो वो एक लैंग्वेज है हिंदी। इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट हिंदी हियर एग्जांपल इज गिवन अबाउट हिंदी तो हिंदी कई सारे तरीकों से बोली जाती है। तो एक ही लैंग्वेज के डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं तो उनको बोलते हैं डायलैक्ट्स। ओके क्या बोलते हैं डायलैक्ट्स मीन्स मेन लैंग्वेज इज हिंदी बट दैट इज स्पोकन इन डिफरेंट वेज अलग अलग तरीकों से अलग अलग स्टेट में बोली जाती है। सो दैट लैंग्वेज इज कॉल्ड डायलैक्ट्स। हर एक लैंग्वेज को अपनी राइटिंग स्टाइल होती है स्टाइल ऑफ राइटिंग अलग होती है हर एक लैंग्वेज को तो दैट इज नोन एज स्क्रिप्ट। ओके ईच लैंग्वेज हैज इट्स ओन स्टाइल ऑफ राइटिंग नोन एज द स्क्रिप्ट। मोस्ट लैंग्वेजेस आर रिटन फ्रॉम लेफ्ट टू राइट हाउएवर सारी लैंग्वेजेस है वो लेफ्ट टू राइट लिखी जाती है। We are writing from left to right side, but Urdu, Sindhi and Kashmiri, these three languages are such that ki wo right to left likhi jati hai. Wo right to, ye teen script aisi hai languages jo right to left likhi jati hai. Generally we are sari to baki left to right hi likhi jati hai. Okay, so this was about languages. Now we are going to talk about clothes. How, what type of clothes आर वोन बाय द पीपल ऑफ अवर कंट्री। हमारी कंट्री के लोग कैसे कैसे टाइप्स के क्लोथ्स पहनते हैं दैट ऑल्सो यू माइंड हैव सीन इन द थर्ड स्टैंडर्ड जो हर एक स्टेट्स के अलग अलग चैप्टर पढ़े थे उसमें हर एक स्टेट के क्लोथ्स के बारे में भी ऑल्सो वी हैव लर्नड। हियर अगेन वी विल सी द ओवरव्यू ऑफ द ऑफ आवर कंट्री व्हाट टाइप ऑफ क्लोथ्स पीपल आर वियरिंग इन अवर country. You have also seen that different states in our country have different traditional clothes for man and woman. Har ek state ke man aur woman ke alag traditional dress hote. For women, the sari is the most popular. Sari is the most popular cloth for the woman that we all agree. But in which way the sari is draped? अलग अलग स्टेट में साड़ी तो पहनते हैं बट उनकी स्टेट के हिसाब से उनकी जो पहनने की स्टाइल होती है दैट डिफर्स फ्रॉम स्टेट टू स्टेट। ओके हाउएवर द स्टाइल ऑफ वियरिंग द साड़ी डिफर्स फ्रॉम स्टेट टू स्टेट। एक स्टेट से दूसरे स्टेट में हम जाओ तो साड़ी तो पहनी होती है वुमेन ने बट उनकी स्टाइल थोड़ी डिफरेंट हो जाती है। नाउअडेज वुमेन हैव स्टार्टेड वियरिंग सलवार कमीज। पूरे इंडिया में सलवार कमीज यानी कि ड्रेस भी अभी पहना जाता है बट इफ यू टॉक अबाउट गुजरात राजस्थान एंड मध्य प्रदेश तो वहाँ घाघरा बहुत फेमस है। इन गुजरात ऑल्सो इफ यू टॉक अबाउट गरबा देन मोस्टली ऑल द वुमेन यूज टू वियर घाघरा एंड चोली। सो घाघरा इज कॉमन इन गुजरात राजस्थान एंड मध्य प्रदेश। लॉन्ग नैरो स्कर्ट्स विथ स्ट्राइप्स ऑफ डिफरेंट कलर्स आर वोन इन द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया। जो नॉर्थ ईस्टर्न के स्टेट्स है वहाँ दे आर वियरिंग लॉन्ग स्कर्ट। नैरो स्कर्ट बहुत फ्लेयर वाले नहीं होते नैरो स्कर्ट जिसके अंदर अलग अलग कलर की स्ट्राइप्स लगाई होती है। नाउ इफ यू टॉक अबाउट मैन तो मैन The most common traditional dress are dhoti kurta. These are the names of the traditional clothes. What men used to wear is dhoti kurta,
कुर्ता पैजामा और लुंगी एंड शर्ट. बट nowadays in modern India, men and women are wearing modern clothes. Women are also wearing jeans and skirt and shirt and all. And men has also men are also wearing trousers and shirts, everything. Okay, turbans of different types are worn in different states. What do you mean by turban? Turban means एक ऐसा क्लोथ का कपड़ा जो सर के ऊपर रखा जाता है, सर को ढकने के लिए यूज़ होता है. तो हर एक अलग अलग स्टेट में जो टर्बन की स्टाइल होती है वो अलग होती है. कश्मीरी में जो टोपी लगाते हैं मैन लोग वो अलग होती है. देन पंजाबी यूज टू वियर अनदर वे, इन द अनदर वे एंड सिख सो. एंड पागड़ी मीन्स गुजराती यूज टू वियर इन द अनदर स्टाइल. जो हर एक स्टेट को जो मैन लोग टर्बन लगाते हैं वो डिफरेंट हो जाती है. इन कश्मीर द सलवार कमीज एंड फिरान आर पॉपुलर. कश्मीर में सलवार कमीज और उसके ऊपर लॉन्ग शर्ट जैसा पहनते हैं, जो लॉन्ग होता है दैट इज कॉल्ड फिरान, वो बहुत फेमस है. मॉडर्न क्लोथ्स आर कॉमन अमॉन्ग मैन एंड वुमेन लिविंग इन टाउन्स एंड सिटीज. जो बाहर टाउन और सिटीज में, विलेजेस में नहीं रहते, देयर मैन एंड वुमेन आर वियरिंग मॉडर्न क्लोथ्स. ओके, नाउ नेक्स्ट इज अवर डांस एंड म्यूजिक. वी नो दैट डिफरेंट स्टेट्स आर हैविंग डिफरेंट ट्रेडिशनल डांस एंड म्यूजिक. Some of the traditional dance and music of some of the states you have already learnt in third standard. Okay, so there are two main types of dance and music, that is folk dance and classical dance. तो folk dance कब किया जाता है and classical dance कब किया जाता है, that we will learn in this chapter. Most of classical dance began as form of worship. हम जब गॉड के सामने कुछ प्रे के फॉर्म में या तो कुछ गॉड को थोड़ा खुश करने में जो डांस किया जाता है दैट इज़ द क्लासिकल डांस. जो टेंपल्स वगैरह में जो डांस किए जाते हैं दैट इज नॉन एज क्लासिकल डांस. ट्रेंड डांसर्स परफॉर्म्ड इन टेंपल्स. जो टेंपल्स में परफॉर्म करते हैं वो ट्रेंड डांसर्स होते हैं, दे आर डूइंग द क्लासिकल डांस. कुछ डांस पहले आपने टीवी में या कहीं पे देखा होगा कि जो राजा महाराजा थे उनको खुश करने के लिए भी डांसर्स वेर कैप्ट. तो कोर्ट में किंग के सामने भी जो डांस किया जाता है दे ऑल आर द क्लासिकल डांस. टुडे दिस डांसेस कैन बी एन्जॉयड बाय एनीवन. अभी तो राजा महाराजा जैसा कुछ रहा नहीं है, सो एवरीवन कैन एन्जॉय दिस क्लासिकल डांसेस. द मेजर क्लासिकल फॉर्म ऑफ डांस आर एज फॉलोस. हर एक अलग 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 स्टेट्स के क्लासिकल डांस होते हैं, दे आर डिफरेंट. तो डिफरेंट क्लासिकल डांस उसके नाम दिए हैं यहाँ. भरतनाट्यम दैट इज द क्लासिकल डांस फॉर्म ऑफ तमिलनाडु. कथक उत्तर प्रदेश. कथकली केरला. दिस टू कथक एंड कथकली दिस टू डांस फॉर्म्स आर दी डिफरेंट वन. कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना. मणिपुरी मणिपुर. मोहिनीअट्टम इन केरला. ओडिसी इन ओडिशा एंड सत्रिया इन आसाम. हियर सम ऑफ द पिक्चर्स ऑफ क्लासिकल डांस फॉर्म्स आर गिवन हियर. यू कैन ऑल्सो सी दैट ड्रेसेस आर डिफरेंट अकॉर्डिंग टू द कलर वाइज एंड द वे ऑफ स्टाइलिंग देमसेल्फ. वो सारे ड्रेसेस भी अलग अलग होते हैं. मोहिनीअट्टम ओडिसी एंड कथक दिस थ्री पिक्चर्स आर गिवन इन योर बुक. एंड नाउ नेक्स्ट इज फोक डांस. फोक डांस कब किया जाते हैं, तो कि टू एक्सप्रेस द जॉय, खुशी एक्सप्रेस करने के लिए फोक डांसेस परफॉर्म किए जाते हैं. कब हम लोग खुशी, वी आर एक्सप्रेसिंग अवर जॉय, कि कोई मैरिज फंक्शन हो, इन द बर्थ ऑफ चाइल्ड, या तो फिर फेस्टिवल, हार्वेस्टिंग क्रॉप्स, जब खेत में से अपना जो अनाज उगाया है उसको जब निकालने की बारी आती है देन फार्मर्स आर वेरी हैप्पी. सो टू एक्सप्रेस फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करने के लिए, तो देन टू एक्सप्रेस द जॉय, अपने अंदर की जो खुशी है उसको एक्सप्रेस करने के लिए दिस फोक डांसेस आर परफॉर्म बाय द
पीपल. कुछ फोक डांसर्स के नाम यहाँ दिए हैं अलग अलग स्टेट के. भांगड़ा इज परफॉर्म्ड इन पंजाब, बिहू आसाम, गरबा गुजरात, घूमर डांस ऑफ राजस्थान, चेरो ऑफ मिजोरम, कोलाजम ऑफ तमिलनाडु एंड यक्षगाना इन कर्नाटका. दिस आर द क्लासिकल डांस फॉर्म्स. नाउ क्लासिकल म्यूजिक आर परफॉर्म्ड इन टेम्पल्स. टेम्पल्स में और राजाओं के कोर्ट में क्लासिकल म्यूजिक भी परफॉर्म किए जाते थे. देर आर टू स्टाइल्स ऑफ क्लासिकल म्यूजिक. कौन कौन से? एक तो हिंदुस्तानी, जो कि नॉर्थ इंडिया में क्लासिकल म्यूजिक डेवलप हुआ है, और कार्नाटिक म्यूजिक. दैट म्यूजिक इज डेवलप्ड इन साउथर्न इंडिया. ओके, तो ये क्लासिकल म्यूजिक के इंस्ट्रूमेंट्स अलग अलग होते हैं. इफ वी टॉक अबाउट फोक डांस, जब हम फोक डांस परफॉर्म करते हैं तो फोक म्यूजिक, उनके म्यूजिक के जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो एकदम ही अलग होते हैं. नाउ इट इज डीजे एंड द साउंड सिस्टम हैज सो मच डेवलप्ड कि ये जो क्लासिकल डांस फॉर्म में इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं वो थोड़े फोक डांस में, यानी कि डांस पार्टी में, वो ये सारे इंस्ट्रूमेंट कम यूज होते हैं. तो क्लासिकल म्यूजिक में कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स यूज होते हैं? तो कि सितार, सरोद, वीणा, वीणा फ्लूट, मृदंगम एंड तबला. दीज आर द इंस्ट्रूमेंट्स विच आर यूज इन क्लासिकल म्यूजिक. बिफोर द नियर डिड यू नो इज गिवन इन द ओल्डन डेज. सत्रिया जो है, सत्रिया इज द क्लासिकल डांस फॉर्म ऑफ आसम, वॉज परफॉर्म्ड ओनली बाई मेल मॉन्क्स. जो पुजारी होते थे, मेल पुजारी होते थे, वो ही लोग ये डांस फॉर्म परफॉर्म किए जाते थे. बट जो स्टेज वगैरह में डांस फॉर्म होता है, इन दैट मैन एंड वुमेन बोथ कैन परफॉर्म द क्लासिकल डांस फॉर्म ऑफ आसम, दैट इज सत्रिय. ओके, सी हियर अ पिक्चर ऑफ सरोद इज गिवन. उस्ताद अमजद अली खान प्लेइंग द सारोद. सारोद का एक पिक्चर दिया है. द अनदर पिक्चर इज द फोक डांस विच इज परफॉर्म्ड बाय द चेरो डांस ऑफ मिजोरम. मिजोरम के लोग जो चेरो डांस होता है वो बाम्बू स्टिक के ऊपर होता है. दैट इज द फोक डांस विच इज परफॉर्म्ड बाय द पीपल ऑफ मिजोरम. नाउ वी विल टॉक अबाउट पेंटिंग्स. ट्रेडिशनल पेंटिंग इन इंडिया हैज ऑल्सो बीन इंस्पायर्ड बाई आइदर रिलीजन और बाई रूलर्स. रूलर्स से, किंग से, या तो फिर रिलीजन से इंस्पायर होकर ट्रेडिशनल पेंटिंग भी किया जाता था. नाउ द फेमस वॉल पेंटिंग इन द अजंता केव्स इन महाराष्ट्र. अजंता केव्स में जो वॉल पेंटिंग है महाराष्ट्र में, वो उसमें क्या ड्रॉ किया गया है? तो कि लाइफ ऑफ बुद्धा, पूरे बुद्धा की पूरी लाइफ वॉल पेंटिंग में पेंट की गई है. इफ समवन हैव विजिटेड अजंता केव्स दे माइट हैव सीन. वो किससे ड्रॉ की? दे वर ड्रोन बाय बुद्धिस्ट प्रिस्ट. एक बुद्धिस्ट के प्रिस्ट ने ये पूरा ड्राइंग ड्रॉ किया था. और इट इज़ अबाउट 1500 ईयर्स ओल्ड, पुराना, 1500 साल पहले का वो पुराना पिक्चर्स अजंता के उसमें ड्रॉ किया गया है. नेक्स्ट इज द आर्ट ऑफ मिनिएचर पेंटिंग. व्हाट इज द मिनिएचर? द नेम इटसेल्फ सेज मिनिएचर, मींस मिनी मींस स्मॉल. और ये मुगल जो राजा थे, मुगल के राजा थे, उन्होंने ये पूरा पॉपुलर किया था मिनिएचर पेंटिंग का. वो पेंटिंग होता बहुत ही छोटा है, बट उसमें बड़ी स्टोरियाँ डिस्क्राइब की गई होती है इन द फॉर्म ऑफ पेंटिंग. या तो कोई लैंडस्केप है, या तो फिर कोई लड़ाई का सीन है, कोई शिकार करते हैं राजा महाराजा, उसका कोई पिक्चर है, या तो फिर स्टोरीज पूरी गॉड लॉर्ड कृष्णा, गॉड कृष्णा की लाइफ की जो पूरी स्टोरी है वो मिनिएचर पेंटिंग के थ्रू पूरा डिस्क्राइब किया जाता है. दिस इज अबाउट द पेंटिंग्स विच आर फेमस इन अवर कंट्री. हियर वन वॉर्ली पेंटिंग इज गिवन. जो महाराष्ट्र में वॉर्ली पेंटिंग डेवलप किया गया है, ये पेंटिंग में क्या होता है? बहुत ही सिंपल तरीके से ये पेंटिंग की जाती है. इसमें सिर्फ तीन ही शेप्स के यूज़ किए होते हैं. एक तो सर्कल, ट्राइंगुलर और स्क्वायर. ये तीन शेप का यूज़ करके ही ये पूरा पेंटिंग बनाते हैं और उसको पैटर्न देते हैं. अगर उसको
ह्यूमन बींग ड्रॉ करना है देन वो दो ट्राइंगल को इन्वर्टेड में कनेक्ट कर देंगे तो वो पूरा फिगर बना देते हैं ह्यूमन बींग का. इन दिस वे सिंपल बाई यूजिंग सिंपल शेप्स वो पूरा पिक्चर सिंपल तरीके से उनको प्रेजेंट किया जाता था. दैट इज अ वॉर्ली पेंटिंग एंड इट इज ऑरिजिनेटेड फ्रॉम महाराष्ट्र. नेक्स्ट इज अबाउट आर्किटेक्चर. आर्किटेक्चर और द आर्ट ऑफ बिल्डिंग जो मॉन्यूमेंट्स होते बिल्डिंग्स होती उसका आर्ट पूरा वॉज अर्लियर इंस्पायर्ड बाय रिलीजन. रिलीजन से इंस्पायर होके रिलीजन से उसकी थ्रू आइडिया होके ये मिनिएचर आर्किटेक्चर का डेवलप हुआ गया है. दैट इज द आर्ट ऑफ बिल्डिंग. बुद्धिज्म इंस्पायर्ड द बिल्डिंग ऑफ मैनी स्तूपास. मैनी स्तूपास स्तूपास है सारे वो बुद्धिस्ट लोगों ने इंस्पायर किए गए थे. एम्परर अशोका एंड हिज सक्सेसर बिल्ड द ब्यूटिफुल स्तूपास एट सांची एंड सारनाथ. सारनाथ और सांची जो स्तूपा है यू कैन सी इन द पिक्चर दैट इज द मोन्यूमेंट और द बिल्डिंग विच वॉज डेवलप्ड बाई बुद्धिज्म और द बुद्धिस्ट पीपल. ओके सारनाथ और सांची में जो स्तूपा है वो एम्परर अशोका और उनके साथ जो साथियाँ थे सक्सेसर थे उन्होंने सांची और सारनाथ में ब्यूटीफुल स्तूपास बनाए थे. ओके नाउ सी हियर यू कैन सी द पिक्चर ऑफ पेंटिंग ऑफ बुद्धा एज पद्मनी इन अजंता केव्स. एक अजंता केव का वॉल पेंटिंग दिया है. नेक्स्ट इज मिनिएचर पेंटिंग शोइंग राधा एंड कृष्ण. मिनिएचर पेंटिंग यानी कि स्मॉल इन साइज एक राधा और कृष्ण का पिक्चर दिया है. नाउ सेवरल वी आर टॉकिंग अबाउट आर्किटेक्चर. सेवरल हिंदू टेम्पल्स विथ ब्यूटिफुल कार्विंग्स वेर बिल्ट लेटर. हिंदू के टेम्पल कई सारे कार्विंग यानी कि एक पत्थर में से पूरा शेप किया गया उसके अंदर थोड़ा हैमरिंग करके उसका पूरा शेप दिए जाते हैं. वो तो भी बाद में सारे आर्किटेक्चर डेवलप होते जा रहे. द कैलाश टेम्पल एट एलोरा हैज़ बीन काउंट फ्रॉम अ सिंगल स्टोन. एलोरा के उसमें जो कैलाश टेम्पल है वो पूरे एक ही पत्थर में से उसका कार्विंग किया गया था. उसको हैमरिंग करके उसका पूरा टेम्पल है वो एक ही पत्थर में से बनाया गया है. द सन टेम्पल एट कोणार्क. मीनाक्षी टेम्पल एट मदुराई. खजुराहो टेम्पल्स इन मध्य प्रदेश एंड द दिलवारा टेम्पल ऑफ माउंट आबू आर फेमस फॉर देयर आर्किटेक्चर. उनके बिल्डिंग्स के बारे में उनके आर्ट है जो बिल्डिंग बनाने के उनके लिए ये सारे टेम्पल्स फेमस है. द तुर्क्स एंड मुगल्स ब्रॉट देयर ओन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर टू इंडिया. जो तुर्क और मुगल के राजाओं थे वो अपने तरीके का आर्किटेक्चर इंडिया में लाए और उन्होंने यहाँ अपनी तरीके से मॉन्यूमेंट्स बनाए. उसमें से एक है ताजमहल विथ इट्स डोम एंड मिनिएट इज द बेस्ट एग्जांपल. उसका जो डोम है और उसके जो मिनिएचर है छोटे छोटे जो कार्विंग है ताजमहल में वो मुगल और तुर्क्स लोगों ने बनाए थे. ओके द कुतुब मीनार रेड फोर्ट जामा मस्जिद एंड हुमायूं टॉम्ब इन दिल्ली आर फ्यू एग्जांपल्स ऑफ देयर ग्रैंड आर्किटेक्चर. दिस यू हैव आल्सो लर्न्ड इन थर्ड स्टैंडर्ड. दिस आर द विजिटिंग प्लेसेस टूरिस्ट प्लेसेस विच आर फेमस इन दिल्ली. यू हैव आल्सो लर्न्ड द ब्रिटिश ब्रॉट न्यू स्टाइल्स ऑफ आर्किटेक्चर टू इंडिया. अभी ब्रिटिश लोग भी हमारे इंडिया में आके गए दैट वी ऑल नो. तो ब्रिटिश लोगों भी अपने साथ उनकी आर्किटेक्चर की स्टाइल छोड़ के गए तो उन्होंने भी कई सारे मॉन्यूमेंट्स इंडिया में बना के गए. दैट इज विक्टोरिया मेमोरियल कलकत्ता में है. राष्ट्रपति भवन एंड पार्लियामेंट हाउस इन दिल्ली आर सम ब्यूटिफुल बिल्डिंग्स बिल्ड बाई द ब्रिटिश. ब्रिटिश लोगों ने राष्ट्रपति भवन और पार्लियामेंट हाउस भी जो दिल्ली में है वो आर्किटेक्चर ब्रिटिश लोगों का है. ठीक है नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट अवर फेस्टिवल्स. दिस ऑल्सो यू हैव लर्नड इन द थर्ड स्टैंडर्ड. इन डिफरेंट स्टेट्स डिफरेंट फेस्टिवल्स आर सेलिब्रेटेड. यू हैव सीन दैट इंडिया इज अ लैंड ऑफ वेराइटी. वेराइटी से भरा हुआ लैंड है. उनका हर एक
स्टेट का खाना अलग होता है, कपड़े अलग होते हैं, म्यूजिक अलग होता है, डांस अलग होता है, तो हर एक स्टेट्स में अपने फेस्टिवल के इम्पोर्टेंस भी अलग अलग रहते हैं. फ्यू अदर कंट्रीज हैव सो मैनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ पीपल विथ डिफरेंट लैंग्वेजेस एंड रिलीजन्स. उनके रिलीजन्स अलग होते हैं, लैंग्वेजेस अलग होती है. Naturally, we celebrate more festival than many other countries. दूसरे देशों की रिस्पेक्ट में देखें तो हमारे इंडिया में बहुत सारे फेस्टिवल्स वी आर सेलिब्रेटिंग. वी सेलिब्रेट थ्री टाइप्स ऑफ फेस्टिवल्स, तीन प्रकार के फेस्टिवल्स सेलिब्रेट करते हैं. फर्स्ट वन इज नेशनल डेज, दैट इज 15th August इंडिपेंडेंस डे एंड 26th January रिपब्लिक डे और गांधी जयंती 2nd October. ये तीन पूरे साल में ये तीन नेशनल डेज है, वो फेस्टिवल हम लोग सेलिब्रेट करते हैं. एंड रेस्ट इज रिलीजियस फेस्टिवल्स और हार्वेस्टिंग फेस्टिवल्स. रिलीजियस फेस्टिवल्स इंडिया में कौन कौन से सेलिब्रेट किए जाते हैं, तो कि दिवाली, ईद, क्रिसमस, गुरु पूर्व, गणेश चतुर्थी, दशहरा, दुर्गा पूजा, बुद्ध पूर्णिमा एंड महावीर जयंती. ये सारे रिलीजियस फेस्टिवल्स हैं. उसके अलावा रक्षाबंधन है, काइट फ्लाइंग है, दिस ऑल रिलीजियस फेस्टिवल्स वी आर सेलिब्रेटिंग. हार्वेस्ट फेस्टिवल्स ऑल्सो वी आर सेलिब्रेटिंग. तो ये सारे फेस्टिवल्स वी आर सेलिब्रेटिंग, बट ये सारे फेस्टिवल्स के पीछे अलग अलग स्टोरी छुपाई होती है जिसको सेलिब्रेट करने के लिए वी आर सेलिब्रेटिंग दिस रिलीजियस फेस्टिवल्स. नेक्स्ट इज हार्वेस्ट फेस्टिवल्स. हार्वेस्ट फेस्टिवल्स मीन्स ऐसे टाइम पे फेस्टिवल्स सेलिब्रेट किए जाते हैं जब जो फार्मर्स लोगों ने अपने खेत में जो उगाया है उसको निकालने की बारी आ जाए, हार्वेस्ट करने की बारी जाए, अपने जो क्रॉप्स होते हैं उसको हार्वेस्ट करने की सीजन आ जाए, तब ये सारे फेस्टिवल्स सेलिब्रेट किए जाते हैं. हार्वेस्ट फेस्टिवल्स आर सेलिब्रेटेड व्हेन ए क्रॉप इज हार्वेस्टेड. अपने खेत में जो क्रॉप उगाए हैं उनको हार्वेस्ट करने की टाइम आ जाए, एट दैट टाइम वी आर सेलिब्रेटिंग. दे एक्सप्रेस द जॉय ऑफ द फार्मर्स. फार्मर्स की खुशी एक्सप्रेस करते हैं हार्वेस्ट फेस्टिवल्स. कौन कौन से हैं? ओणम इन केरला, पोंगल इन तमिलनाडु, बिहू इन आसाम, होली इन उत्तर प्रदेश एंड अदर स्टेट्स ऑफ नॉर्थ इंडिया एंड बैसाखी इन पंजाब. होली है उत्तर प्रदेश और दूसरे नॉर्थ इंडिया के स्टेट्स में भी सेलिब्रेट की जाती है. बैसाखी सेलिब्रेटेड इन पंजाब. दिस आर द नेम्स ऑफ द हार्वेस्ट फेस्टिवल. वो तब सेलिब्रेट करते हैं जब उनके खेतों में से अपने जो धान उगाए हैं, क्रॉप उगाए हैं, उसको निकालने का टाइम आ जाए. सो इन दिस चैप्टर वी हैव सीन अबाउट लैंग्वेजेस, डांस एंड म्यूजिक, क्लोथ्स, फेस्टिवल्स, आर्किटेक्चर, पेंटिंग्स. वी हैव सीन दिस आर द कल्चर एंड हेरिटेज विच वी हैव गॉट फ्रॉम द एंशियंट इंडिया. से अभी तक जो हमारे हेरिटेज में चला आ रहा है, सो दिस इज द रिचनेस ऑफ आवर कंट्री वी कैन से. सो दिस वॉज ऑल अबाउट चैप्टर नंबर 8. थैंक यू.